Hello and welcome to the highlights of match number 7 of Pakistan Cup that was played between Faisalabad Region and Lahore Blues. It was Fahim Ashraf, the captain of Faisalabad Region, who made the right call at the toss and Faisalabad decided to ball first. Here's a look at the two lineups, Faisalabad Region making 3 changes while Lahore Blues going for the 2 changes in the lineup. We are all in readiness for the ball number 1 with our 2 commentators Ali Younes and Salman Bhatt. An important game as far as Lahore Blues are concerned. They lost the first game to Lahore Whites. They will try to make amends in this game. The 2 openers, Imran Bhatt and Hashim Ibrahim, very talented Hashim Ibrahim. We saw that in the 4-day game also. Here also, yes, in the previous game, he showed some glimpse of brilliance but could not play that long inning, the big inning that was expected of him. Faisalabad, on the other hand, Khurram Shahzad to start off the proceedings for the second game of Pakistan Cup. Swing early on, a bit late swing. And this is what we expect and this is what we hope here at Rawalpindi. This first hour or so, batters have to play their best cricket, technically best cricket, in the first half or so. Nicely clipped. This time he has found the gap. Beautifully timed and placed, Imran Bhatt. Might not have the legs, it has. First boundary of the game going to Imran Bhatt. Beautifully placed. And this is something that the bowlers need to avoid, not to stray on the legs. You are bowling first, you have to be in the right channels. Yeah, that's a big one. In the air, but not long enough. It's right there between the fielders. It was a good effort by the fielder Faizan that time, but it landed right away from him. Mohammad Ali will continue his ball beautifully so far. Wow, that is beautiful. We were hoping and looking to see this one through the covers for 4. Batter extending his arms and going for the stroke and connecting it beautifully this time. And the first real powerful stroke. Picked up nicely. There is a fielder there, but he won't be stopping that one. So runs now coming thick and easy for Hashim Ibrahim. You waited there for the good balls, and then the bowler gets impatient and throws one full on the legs. Aur is baar bowled. Ye in swing hui. Aur balle se lagi aur uske baad stumps. बड़ी जबरदस्त गेंद फहीम अशरफ की, गेंद पड़ने के बाद कदरे अंदर की जाने भाई, थ्रू द लाइन खेलने की कोशिश और जो बल्ले और पैड के दरमियान गैप था गेंद उसके दरमियान से गुजर गई हाशिम इब्राहिम 17 रन बनाकर डगआउट की जाने वापस। और इनसाइड एज नहीं, अंपायर ने फौरन ही उंगली उठा दी। एक और कामयाबी इस बार फिर ऑफ द विकेट, गेंद कट हुई अंदर को। ये बड़ी जबरदस्त गेंदबाजी फहीम अशरफ की, अब की बार फिर ये इन डिपर था और इमरान भट्ट के पास कोई जवाब नहीं फहीम अशरफ की इस गेंद का। इमरान भट्ट सिर्फ 9 रन बना पाए, इनकी मुजहमत का इख्तिताम किया फहीम अशरफ ने 29, 2 विकेट के नुकसान पर। अच्छा स्ट्रोक, पंच ही आए से डाउन द ग्राउंड और ये गेंद जीत जाएगी। आउटफील्ड हमेशा की तरह तेज है पिंडी की। थोड़ी ओवर पिच गेंद थी फहीम अशरफ की और इसको खूबसूरती के साथ स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खेले सीधे बल्ले के साथ उमर सदीक। और यही वक्त की जरूरत थी कि आप विकेट पर ठहर के बारी करें। जल्दी करनी पड़ेगी और इस बार देखना होगा, और अंपायर ने सोच समझ कर आउट करार दे दिया इब्तिसाम उल हक को। यह आसान रन नहीं था और ये डायरेक्ट हिट नॉन स्ट्राइकर एंड पर। इब्तिसाम बदकिस्मत रहे। ये
उम्दा शॉट, इसे स्मैश कर दिया पॉइंट के सामने, चार रन्स। या दूसरी बाउंड्री उमर सदीक के लिए, इस खराब गेंद को भरपूर अंदाज से बाउंड्री के बाहर पहुंचाया, जबरदस्त गेंद, गेंद छोड़ती हुई गई उमर सदीक को और नो बॉल का इशारा अलीम डार की जानिब से, ओवरस्टेप कर गए मोहम्मद अली इस मौके पर। और फ्री हिट और इसे चलता कर दिया और ये गई सीधी स्टैंड में। जी हां, एक्स्ट्रा गेंद का भरपूर फायदा उठाया उमर सदीक ने, ये स्लॉट में बॉल था और इसको उठाकर फेंक दिया मिड विकेट स्टैंड की जानिब एक जबरदस्त छक्के के साथ। और यहां चार रन्स बनेंगे, कट किया है गैप में और थोड़ी सी विड्थ मिलती है तो वहां पर फायदा होता है। कई दफा बैटर्स को विड्थ क्रिएट करनी पड़ती है और स्पेशली जब आप अपने फ्रंट फुट की जो फॉरवर्ड प्रेस है अगर आप उसके ऊपर आते हैं तो अक्सर यंग बॉलर्स जो हैं वो ये समझते हैं कि शायद आप बाहर निकलने लगे और वो फॉरन लेंथ को थोड़ा सा पीछे खींचते हैं। पीछे हटकर इसको मिड विकेट की जानिब खेला फील्डर का ताकुब, लेकिन बेसू चार रन हासिल किए। बहुत खूबसूरती से उन्होंने प्लेस किया मिड विकेट के ऊपर से और वो जगह सारी वैकेंट है, बहुत बड़ा गैप है वहां पर। Oh, has to be very close. Yes, the finger is raised. Just as we are praising Umar Sadiq's quality, he's played a false shot. And it gives the first wicket to Arham Nawaz, the youngster. That was definitely a brave ball, a flighted delivery, inviting the batter to play. It was in the zone, trying to play that one across the line, was trapped in front, Umar Sadiq. 46 is what Umar Sadiq has managed. 86 for 4, Lahore Blues. That's gone through. Ali will not be able to cut it. A boundary to complete their 100 runs for Lahore Blues. Pulled beautifully. Right between the two fielders. This is fantastic. He's picked up the length and has placed in the gap between the two fielders to get a much needed boundary for his side. That's good calculated risk by Hussain Talat, playing in the gap and getting a boundary. Aur yahan catch out, ye teesri wicket. Ye acha catch liya Ali Shan ne aur is tarah wicket keeper ko jo clear karne chale gaye the Hussain Talat, ek bar phir ye shot ka acha intekhab nahi tha. Set hone ke baad ye wapas jayenge, mayusi ka samna karna pada Hussain Talat ko. लेंथ जो है ये ज्यादा अच्छी नहीं थी और बैकफुट पर खेला जुनेद ने जो उनके पसंदीदा शॉट्स में से एक है। एग्जैक्टली और वक्त भी अच्छा है इस तरह के शॉट को खेलने के लिए, प्रेशर रिलीज किया। ब्यूटीफुली प्लेड डाउन द ग्राउंड, कासिम अकरम इज प्लेइंग ऑन अ डिफरेंट पिच, इट वाज इन हिज जोन, प्लेस्ड इट ब्यूटीफुली। इट इज अ सिमिलर शॉट दैट ही अटेम्प्टेड इन द लास्ट गेम बट कुड नॉट क्वाइट टाइम इट, बट दिस इज अ डिफरेंट पिच, drier pitch, executing it beautifully in the air and taken again. When Kasim Akram was looking so good, his lofted one straight to the cover fielder, he is definitely disappointed. Kasim Akram this time, and again it was a poor stroke. You can't blame the pitch if you do not have the mindset to bat or to go all the way. So it's 165 for 6 Lahore Blues at the end of 35. Edged, there's no one there, no one is stopping that one. Lucky boundary for Junaid, thick outside edge. Ali Aswand apni pehli wicket ki mutalashi hai, ye acha shot khela, khasa bada gap maujood hai is waqt long off aur extra cover ke darmiyan aur uska khoob khoob fayda uthaya. Bahut reach hai Umaid Asif ki aur inhone bhi ye khel diya hai hawa mein shot, लेट रिएक्ट किया था स्क्वायर लेग फील्डर ने, इससे खुश नहीं है अली असवंद। ऑन साइड पर हवा में खेले काफी देर तक इस गेंद को उमेद आसिफ, निस्बतन तेज गेंद था और सही तरह मिडल नहीं कर पाए थे उमेद, लेकिन इसके बावजूद गेंद दोनों फील्डर्स के दरमियान आकर गिरी। बेहतर फील्डिंग एफर्ट की तवक्को की जा सकती थी, खास तौर पर बाउंड्री रोकने के लिए जाना चाहिए था। और ये अच्छी आवाज आई है इस तरफ, बाउंड्री का फासला भी खासा कम और ये तकल्लुफ बरतरफ कर दिया उमेद आसिफ ने। एक और उम्दा शॉट,
फील्डर दो हैं बाउंड्री पर और मोहम्मद अली जो हैं उनने गेंद पर डाइव कर दी और इसे टर्न किया मिड विकेट की जाने सनसनीखेज बैटिंग जुनेद की। फहीम अशरफ को आड़े हाथों लिया, फुल टॉस थी, एक गेंद को बाउंड्री की राह दिखाई, ये टाइमिंग बड़ी जबरदस्त, फलक शिगाफ छक्का। बहुत आला ओवर, काबिले तारीफ बॉलिंग मोहम्मद अली की। 241 स्कोर रहा लाहौर का 6 विकेट के नुकसान पर। जुनेद और उमैद ने अपनी टीम को बड़ी हद तक उम्मीद दिला दी है। इनिंग्स का आगाज अच्छा नहीं रहा लाहौर ब्लूज के लिए, हाशिम इब्राहिम 17 कर पाए, इमरान बट ने 22 गेंदों का सामना किया, सिर्फ 9 रन्स बनाए, इब्तिसाम रन आउट हुए, उमर सिद्दीक, हुसैन तलत, कासिम अकरम, इन तीनों खिलाड़ियों को आगाज तो मिला लेकिन इस आगाज को बड़े रन्स में कन्वर्ट नहीं कर पाए, लेकिन इस इनिंग्स को उम्दा अंदाज से खत्म किया जुनेद अली और उमैद आसिफ ने। फैसलाबाद की जानिब से खुर्रम और अली ने बॉलिंग की इब्तिदा की थी, मोहम्मद अली ने एक खिलाड़ी आउट किया, नई गेंद पर फहीम अशरफ ने 3 विकेटें हासिल की, सबसे कामयाब रहे अरहम को 5 ओवर्स के लिए आजमाया गया, उनकी मिस्ट्री स्पिन को उन्होंने भी 1 विकेट उड़ाई। तो 242 रन फैसलाबाद की जरूरत है 45 ओवर्स में 5.3 के औसत से। इनके अभी ये अवायल के दिन है लिस्ट है करियर में, ये 12वां मैच है, 240 रन 73 का स्ट्राइक रेट है, रेड बॉल क्रिकेट का मोहम्मद फैजान ये वाइट बॉल स्पेशलिस्ट हैं, 450 रन 4 सेंचुरियां, स्ट्राइक रेट इनका हमेशा ही बेहतर नजर आएगा। अब कार्रवाई शुरू हो जाती है, पवेलियन एंड से पहली गेंद आएगी सलमान इरशाद की हुरैरा के लिए, सोचा था कट करने से मुतालिक लेकिन फिर जाने दिया, और ये वाइड गेंद थी लेग स्टंप के बाहर, विकेट कीपर कोई मौका नहीं था, 5 वाइड के रन्स शुरू में ही उठाकर खेल दिया क्योंकि फील्डर दोनों स्क्वायर के सामने दायरे के अंदर थे और ये गेंद पार उतर गई 4। शानदार शॉट, स्टैंड एंड डिलीवर, इतनी ज्यादा हाइट पे बॉल नहीं थी, आसान इसको पंच किया, खूबसूरत रिस्क फ्री शॉट था, बिल्कुल कारपेट पे रोल डाउन होती हुई बॉल फेंस पार कर गई। हुनैन आ गए हम, हुनैन शॉट, हवा में बॉल आसानी से कैच ले लिया और पहली विकेट यहां पे हुनैन शाह ने हासिल की है। आउट ऑफ फॉर्म हो रहा है एक बार फिर, बहुत जल्दी कर गए, ऑन साइड पे खेलना चाहते थे और टॉप एज हुआ, हाशिम इब्राहिम ने बहुत शानदार कैच लिया, बहुत आसानी से ये विकेट हासिल किए, जोरदार शॉट, गैप में शॉट, फैजान ने डिसाइड कर लिया है, बड़ा जबरदस्त मिडल किया, अच्छा साउंड था बल्ले का, बिल्कुल बॉटम पे लगा और उससे इम्पोर्टेंट कि उन्होंने गैप निकाला, गो के फील्डर के पास कुछ वक्त जरूर था, एयर बॉर्न होकर इसको रोकना चाहा, क्या ही बात है इस शॉट की, मिड विकेट के जाने भी है, पुल शॉट खेला है फैजान ने, अथॉरिटेटिव शॉट, बड़ा शॉट और उतना ही शानदार कैच, ऐसी ही एफर्ट की जरूरत है लाहौर ब्लूज के फील्डर्स की जानिब से, उमर सदीक थे फील्डर इस बार, वेल एक्सीलेंट रिफ्लेक्सेस, बहुत जबरदस्त कैच, ट्रेवल कर रहा था बॉल, एयर बॉर्न हुए दोनों हाथों से, एक्सीलेंट टेक, बहुत खूबसूरत उमर सदीक, और यूं चलता किया मोहम्मद फैजान को 30 रन पे। दिस वन हैज बीन स्वेप्ट रियली वेल, दिस टाइम विल बी अ 4, ड्रॉपिंग इट शॉर्ट एंड सलीम डाउन ऑन हिज नी कंट्रोल द पुल शॉट रियली वेल, रिस्क फ्री स्ट्रोक, ऑल लाउड शाउट, लाउड शाउट, लाउड शाउट, अंपायर रेजेस द फिंगर, रिवॉर्ड ऑफ बॉलिंग इन द कंसिस्टेंट एरियाज, हुनैन शाह हैज स्ट्रक गोल्ड। And Hunain Shah, once again, he is the man, constantly targeting his pads and Niazi constantly playing around his leg. And this is what we spoke about in the previous over, that if he misses, he is going to go. And that is what has just happened. And he goes for 6 of 11, 55-3, Faisalabad. And it's Ali Shan now, and I think he's gone as well, yes. First one
flashing at a wide one and edging it. And the umpire has raised his finger. Nothing short whatsoever, playing away from the body. Leading edge, Hunain Shah gets the second wicket of the over. Faisalabad region are in all sorts of trouble here at the Rawalpindi Stadium. 55 for 4, it's a golden duck for Alishan. Hunain Shah on a hat-trick. Once again hitting the deck hard. What a spell this has been by Hunain Shah. This one has been driven through the cover point region and well timed by Asif Ali, will be a boundary. Oh, knocks him over. That's another one for Hunain Shah. He gets the better of Asif Ali this time. And this one was a poor shot. The ball did not bounce as Asif Ali expected, and the shot that he wanted to play requires more bounce than this delivery. And he only succeeded in getting an edge onto the stumps. Oh, shandar delivery or wicket bhi. Is bar ye uchli pace, bounce, movement. Aur 5 wicket hasil kar li. Hunain Shah ne apne career mein pehli bar. Third man ki fielder nahi rok sake isse dive ke bawajood. Guide kiya tha balle ko, angle kiya tha. Dekhiye end tak usne angle kiya hai. Jiski wajah se bahut speed se ball gaya. Umda shot is bar and bowler ke sar ke upar se khel diya aur tez bhi. Ye wo long hop thi jiske muntazir the Fahim Ashraf. Is ball ko nahi bakhshne wale hain Fahim Ashraf, kyunki ye cut ball acha khelte hain, spinner ho ya fast bowler ho. Piche hatkar hit lagayi, field ko abur karne mein kamyab hue Ali Aswand. Ye dusri tawatur se लगाई गई बाउंड्री फैसलाबाद रीजन के लिए. बॉल को ऑफ स्टंप से थोड़ा सा बाहर फेंका, ब्रेक हुआ और उसके बाद जो फिनिशिंग स्ट्रोक था उसको अच्छा फिनिश किया. बोल्ड कर दिया कासिम अकरम, बड़ा जबरदस्त कमबैक इस ओवर में. एक बाउंड्री जरूर लगाई थी अली असवंद ने, लेकिन बेहतर अंदाज से कमबैक रहा कासिम अकरम का. उन्होंने अली असवंद की विकेट हासिल की और ये पार्टनरशिप जो आहिस्ता आहिस्ता खतरा बन रही थी लाहौर ब्लूज के लिए उसका इख्तिताम किया कासिम ने. उठा दिया इस गेंद को खूबसूरती के साथ फहीम अशरफ ने, डीप मिड विकेट पर फील्डर नहीं रोक पाए इस गेंद को. और फहीम अशरफ बिल्कुल तैयार थे, अच्छा फ्लो बल्ले का, मिडल भी अच्छा किया और डीप में हुनैन शाह से सही तरीके से शायद पिकअप नहीं हुआ, अदरवाइज ये बॉल रुक सकता था. कतरे लेट खेले फहीम अशरफ और थर्ड मैन की जानेब बाउंड्री हासिल की है यहां पर फहीम अशरफ ने. उठा दिया फहीम ने, टाइम नहीं कर पाए फील्डर लॉन्ग ऑन पे गेंद के नीचे आते हुए और कैच लेकर कप्तान इमरान भट्ट ने अपने मुखालिफ कप्तान की इनिंग्स का खात्मा किया. हुसैन तलत ने यह बड़ी अहम कामयाबी दिलाई लाहौर ब्लूज को. थोड़ा सा बैकअप लेंथ बॉल था, माइट बी ऑफ स्टंप पे खेलते ऑफ साइड पे तो बेहतर था, लेकिन उन्होंने इसको ऑन साइड पे खेलना चाहा और यूं फहीम अशरफ 40 रन बनाकर वापस हुए. स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड खूबसूरती के साथ खुरम शहजाद खेले, 4 रन मिल जाएंगे. उठा दिया इस गेंद को, लेंथ को पिक किया खुरम शहजाद ने और कोई फील्डर मौजूद नहीं मिड विकेट पे. ये दूसरी तवातुर से लगाई गई बाउंड्री खुरम शहजाद की जानिब से. उठा दिया एक मरतबा फिर, कोई मौका नहीं फील्डर के लिए. ये तीसरी कंसेक्यूटिव बाउंड्री खुरम शहजाद के लिए. उठा दिया इस गेंद को, फील्डर गेंद के नीचे आएंगे और एक आसान कैच मुकम्मल किया. उमैद आसिफ ने बिलाखिर अपना बदला चुकाया. काफी देर से फायरिंग रेंज में थे, चौके आ रहे थे उनकी बॉलिंग पे, लेकिन इस दफा बॉल हवा में गया, आसान रेगुलर कैच थामा. खुरम शहजाद थोड़ा सा डेंट करके बॉलर्स को वापस हुए 15 पे. इन द एयर, इज इट द एंड ऑफ द गेम? यस इट इज. हुनैन शाह हैज टेकन 6 विकेट, द सेकंड बेस्ट फिगर्स एट रावलपिंडी स्टेडियम बाय अ यंग फास्ट बॉलर हुनैन शाह, रैपिंग अप थिंग्स एंड मेकिंग हिज टीम
win this all important game. They lost their first game. They had to win this game. And Hunain Shah single-handedly making them win. And this is the Faisalabad's batting card. Not much to boast about. Only 32 Fezzan in the top six. And then we saw 40 from Fahim, 16s, 15s from the bowlers, and nothing much of recognition from the batters. And this is where the whole thing is concerning for the Faisalabad sports staff to get their batters going. Now, one name stands out. That is Hunain Shah. 7.2 overs, two maidens, 26 runs, and six wickets. Man also getting one. Usman Qadir bowled really well, but only one wicket he could manage. Qasim Akram used for five overs, 23 runs, one wicket. Hussain Talat also getting a wicket after giving away 11 runs.